Shaykhul Islam, Dr. Tahir al-Qadri Sahab, we welcome you to India and to Delhi in particular, which is the threshold of the Sufis. Delhi Bais Khaja ki chaukat hai aur aapka Delhi mein qadam rakhna hum Delhi walon ke liye baise rehmat hai. Hum aapka tahe dil se istiqbal karte hain. Dr. Tahir al-Qadri is the founder of Minhajul Quran International, which has branches in 90 countries across the world. It works towards promoting peace and harmony between communities and revival of spirituality based on a classical knowledge of Islam. In the March of 2010, at a launch ceremony in London, attended by the members of the European Union Parliament and representatives of the international media, Shaykhul Islam issued a detailed fatwa on terrorism and suicide bombings, a 512-page scholarly document based upon the Quran and the Hadith that demolishes the use of Islamic theology by extremists as a basis to indulge in acts of terror and violence. This fatwa has been validated by Al-Azhar University of Egypt. This historic fatwa, with this fatwa, Shaykhul Islam Dr. Tahir al-Qadri has taken on the challenge to confront terrorists and terrorism with an authentic intellectual response. मुसलमान आलम आपका एहसान मानती है गाजी साहब. दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का कोई दूर का ताल्लुक भी इस्लाम या तालीमात इस्लाम के साथ नहीं है. लिहाजा मैं ग्लोबल कम्युनिटी को आज इंडिया के टीवी चैनल्स और अखबारात और आपके जरिए ये रिक्वेस्ट करूंगा, दरख्वास्त करूंगा, राइट फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, कि दहशतगर्दी को इस्लाम से टोटली डीलिंक कर दिया जाए, इसको आइसोलेट किया जाए और इसका कोई कनेक्शन, कोई लिंक, कोई तस्करा किसी मजहब और किसी दीन के साथ नहीं होना चाहिए, ताकि पूरी दुनिया की अकवाम दहशतगर्दों को मुजरमों और क्रिमिनल्स के तौर पे देखें, किसी मजहब के साथ लिंक न दें. मेरे हाथ में होगी भगवत गीता और अमन मोहब्बत सलामती और पीस और ये जो सेल्फ प्योरिटी ऑफ सेल्फ है, इनर सेल्फ, इसका सबक मैं भगवत गीता के रेफरेंस से भी दूंगा. मेरा मकसद मुख्तलिफ फेथ और मजाहब के मानने वाले लोगों को करीब लाना है और उनकी नफरतों को कम करना है और लिव एंड लेट लिव.
માં આવીને મને ખૂબ આનંદ થયો છે. આ પ્રોગ્રામ જોઈને ખૂબ ખુશ થયો છું. અને હું તમામ ગુજરાતીઓ માટે દુઆ કરું છું, તમો બધા ખુશાલ રહો, હળી મળી ને રહો. اب صورت ہوگی اذا ذکرت تو ذکرت مائیہ, کہ آپ رب تو بن نہیں سکتے, آپ خدا تو بن نہیں سکتے, مخلوق ہیں, نبی ہیں, رسول ہیں, مگر خدا تو نہیں بن سکتے, مگر اور نہ خدا سے کے برابر ہو سکتے. ایک صورت ممکن ہے کہ توحید بھی رہے, رسالت بھی رہے, اور وہ یہ کہ محبوب اب جہاں جہاں میرا ذکر ہے, میں خالق ہوں, تو مخلوق ہے, مگر مخلوق ہو کر تیرا ذکر اور میں نے اپنے ساتھ جوڑ دیا ہے. اب جب میرا ذکر ہوگا تیرا ذکر ساتھ ہوگا, جہاں میرا ذکر ہوگا آپ کا ذکر ساتھ ہوگا. یا مذہب میں امن ہے, سکون ہے, خواہ کوئی ہندو خواہ کوئی مسلم, جو قتل و غارت گری کرتا, ظلم کرتا, دوسرے کو مارتا ہے, وہ اپنے مذہب کے خلاف بغاوت کرتا ہے. آؤ سب لوگ کھڑے ہو کر امن کا اور آشتی کا علم بلند کرو, اپنے مولا کی غلامی میں, مصطفیٰ کی غلامی میں, اللہ کی رضا میں سمندروں کی طرح وسیع ہو جاؤ, سورج کی طرح شوائیں دو, اندھیروں کو اجالے میں پلٹ دو, زمین کی طرح توازو رکھ لو, تکبر ختم کرو, محبتوں کو عام کرو, نفرتوں کو ختم کرو, محبتوں کو عام کرو. جب محبت کو عام کریں گے تو رب کی محبت آپ کے من میں جگہ پا لے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شان ہے لوگوں کے دلوں میں اللہ نے محبت جو اتاری ہے اس کا نظارہ آپ نے دیکھا کہ
एक समंदर था ठाठे मारता हुआ, और द टाइम्स ऑफ इंडिया जो अखबार है आपका, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा, भारत का टाइम्स ऑफ इंडिया, उसने लिखा है सी ऑफ ह्यूमैनिटी, यानी इंसानों का ठाठे मारता हुआ समंदर था। उसने पहला जुमला अपनी खबर में लिखा है सी ऑफ ह्यूमैनिटी, कल के अखबार में। अल्लाह की बोली जुदा होती है, आशिकों की बोली जुदा, उनकी तर्ज जिंदगी जुदा, उनकी सोच जुदा, उनके काल जुदा, उनके हाल जुदा। अल्लाह रब्बुल्ज़त की बारगाह में इल्तिजा है कि अल्लाह पाक हम सबको अहलुल्लाह के हाल में से कुछ इस्तार रखे। मैं आखिर के आप सबका और मुहतरम हज़रत ख्वाजा कमालुद्दीन साहब हरी भाई का और हज़रत सैयद फखरुद्दीन रिफाई साहिब बाज़ार का और हज़रत सैयदना शेख अहमद रिफाई का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने बुलाया तो मैं आ गया। I have found Indian Muslim as good as Muslims of Pakistan, and I think they love religion, they love Islamic culture, they love their values, and I feel they are living in a very free atmosphere. I didn't get any chance of much more interaction with the community in Gujarat during my stay in Baroda because of very, very high level security. So I was just visiting my lecture places or convention places. But here, comparatively, my interaction is free. Comparatively. So because of lesser security. So my activity is comparatively much open and free. So I have been visiting here, Hyderabad. This is probably my third visit. And I see they are practicing Muslims. They love their religion, they love their culture, and they are peaceful, I have seen. They live together, they believe in togetherness. They believe in collective, mutual, peaceful atmosphere. सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा कि गुज़िश्ता कई दिनों से और आने वाले आइंदा कई रोज़ों में हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों का दौरा कर रहे हैं आप और कई रियासतों में और भी जाएंगे, तो ये बताइए कि इस चीज़ के पीछे मकसद क्या है? देखिए, मैं पिछले कई सालों से आदमी सतह पे पूरी इंसानियत के लिए अमन, मोहब्बत, बर्दाश्त और इंटरफेथ हार्मनी का मैसेज देके हर तरफ गया। नाजरीन, आपका फिर एक बार इस्तकबाल है हम बदलेंगे देश बदलेगा के इस प्रोग्राम में। आपको जानकर खुशी होगी कि हम ऐसी अहम शख्सियत के साथ आज जुड़ने वाले हैं जिनका नाम है डॉक्टर ताहिरुल कादरी। ताहिरुल कादरी साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे इस शो में जिसका नाम है हम बदलेंगे देश बदलेगा। आपने बहुत बहुत काम किया है ग्लोबल पीस के लिए, आपने बहुत काम किया है ह्यूमैनिटी। मैं तो पीस का मैसेज लेके इंडिया आया हूँ बेशक, और न सिर्फ इंडिया को, मैं तो ऑस्ट्रेलिया के बड़े आजम भी गया हूँ, मैं पूरे यूरोप गया हूँ, फार ईस्ट, मेरा मैसेज तो जापान तक जा रहा है जी। मैं नॉर्थ अमेरिका गया हूँ, पाकिस्तान से लेके अरेबिक वर्ल्ड में मेरा मैसेज और पीस, इंटीग्रेशन,
मोहब्बत का भाईचारे का तो वर्ल्ड वाइड है, नफरतों को मिटाना और मिटाने का और मोहब्बत को बढ़ाएगा बढ़ावा देना। अब मसलन मैंने 24 सितंबर को वेम्बले एरिना के कॉन्फ्रेंस हॉल में 12,000 से 14,000 अफराद का इज्तिमा किया और पीस फॉर ह्यूमैनिटी कॉन्फ्रेंस हुई जी, और उसमें दुनिया के तमाम मजाहब के नुमाइंदगान को बुलाया जी, जस्ट इस काम के लिए कि वो अपने अपनी मजहबी रिवायत के मुताबिक वो इंसानियत के लिए अमन की दुआ करें जैसे उनके मजहब की रिवायत है। सो वो वहाँ हुआ, हर एक ने किया। अब मकसूद तो ये था ये साबित करना कि तमाम मजाहब में बिलीव करने वाले लोग एक जगह खड़े हो सकते हैं। आपने खड़ा भी किया और मैंने खड़ा भी कर दिया। देखा मैंने, वो अपनी अपनी मजहबी रिवायत पर कायम रहते हुए अपने अपने मजहब को छोड़े बगैर आइडेंटिटी, अपनी रिलीजियस और कल्चरल आइडेंटिटी को कायम रखते हुए बिल्कुल सही वो इंटरेक्ट कर सकते हैं। इंटरफेथ हार्मनी की फिजा मैंने दिखाई। अब उसका माना बाज नादान लोगों ने जिनको फहम ही नहीं है कि बैनुल मजाहिब हम आहंगी क्या है, उन्होंने ये माना बना दिया कि गोया मैं मजाहिब का फर्क मिटाकर एक ही मजहब और एक ही दीन बना सकता हूं। इमाम हाकिम के मुस्तदरक अब अस्कलानी ने इसको इस्तेशादन लिया कि उन्होंने कहा कि हजरत अब्बास को अल्लाह के हुजूर वसीला बनाओ। साबित हो गया कि वसीला यहां किसी अमल को नहीं बनाया जाता बल्कि हुजूर के चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की जात गरामी को बनाया जाता। शारईन हदीस इमाम अस्कलानी समेत अकादी याद हो शरा मुस्लिम में या इमाम नबवी हो या कुस्तलानी हो या ऐनी हो, हर आने वाला इमाम इब्न बत्तार के हवाले से बात करता है। मैं अव्वल कोदमा बुखारी के कोदमा शारईन की बात कर रहा हूं। सहाबा कहते हैं क़यामत के दिन फरमाया इज़ा काना यौमुल क़यामा जी अब नबीयकुम फ़उक़ीद बैना यदी अल्लाह अला कुर्सीही। हुज़ूर को बुलाएगा अल्लाह पाक, फरमाएगा मेरे महबूब मुस्तफ़ा ये मेरी कुर्सी है, इस साथ वाली कुर्सी पर तू बैठ, मैं आज क़यामत का सदर हूं, तू क़यामत का वज़ीर आज़म है। और अल्लाह पूछेगा मुस्तफ़ा बता, खुद बता तेरी उम्मत के साथ आज क्या किया जाए, मशवरा दे। आकार करेंगे बारी ताला हदीस है सही, तेरे बंदे हैं तू जैसे जाकर फस्तशारनी रब्बी माजा युफअलु बे उम्मतक, अल्लाह मुझसे मशवरा मांगेगा। नहीं मुस्तफा फिर बता क्या करूं,
अर्ज करूंगा माला तू मालिक है जैसे तू चाहे कर। अल्लाह फरमाएगा नहीं बता क्या करूं। हुजूर फर्ज करेंगे मौला तू मालिक है। अल्लाह ने कहा, अल्लाह फरमाएगा मुस्तफा अगर तू कुछ नहीं बताता तो सुन ले मुझे अपनी इज्जत की कसम, तू बैठ कर मुझे बताता जा, मैं तेरी उम्मत को जन्नत में डालता जाता हूं। जब तू कहेगा बस कर तब मेरी रहमत का दरवाजा। आपको मुबारक हो कि जन्नत के दिन भी मुस्तफा की सल्तनत होगी और वो सल्तनत में सबसे पहला करम उन पर होगा जो आशिकाने मुस्तफा होंगे, जो गुलामाने मुस्तफा होंगे, जो मुत्तबेईने सीरत मुस्तफा होंगे, जो मुतीईने हुक्म मुस्तफा होंगे। कराम तुलबा उलमा मुबल्लिगीन वाइजीन अहले सुन्नत के मुतमस्सिकीन, मैं बवजूद हमारी बदकिस्मती के हमारे यहाँ इल्मुल हदीस और उसूलुल हदीस पर वो मेहनतें न रहीं जो हुआ करती थी और उतनी मेहनत भी न रही जो दूसरे लोग करते हैं गुमराह करने के लिए करते हैं, और आप हिदायत पर रहने और हिदायत पर रखने के लिए भी हमारे यहाँ वो मेहनत न रही जिसकी वजह से कमज़ोरी पैदा हो गई इल्मी। जब इल्मी कमज़ोरी हो जाए तो एतमाद ख़त्म हो जाता है, आदमी डरता है कि पता नहीं यार ये बात कहीं हो मालूम नहीं नहीं हो। तो मैं हैदराबाद दक्कन की सरजमीन पर आपका खौफ आपके दिलो दिमाग से निकालने के लिए आया हूँ, झिझक निकालने के लिए आया हूँ, आपको जुर्रत इल्मी जुर्रत देने के लिए आया हूं कि जिस अकीदो मसलक पर आप हैं यही अकीदो मसलक अल्लाह रसूल का दिया हुआ और सच्चा और सुच्चा है। कि हर इमाम इल्म हदीस का लिख रहा है काल अल उलमा, सब उलमा ने यह कहा। क्या सब उलमा ने यह कहा कि अल हदीस व सलासत व अकसाम, के हदीस नबवी की तीन किस्में, एक सही एक हसन और दईफ। तो दईफ भी हदीस रसूल ही की किस्म है। तुम कौन होते हो ये कहने वाले कि मैं दईफ है नहीं मानता। जालिम ये बात 1400 साल या 1200 साल या 1100 साल जब से इल्म हदीस और उसूल हदीस चला ये बात 1100 साल में किसी ने नहीं कही। अब समझ आई? अभी आपको रोशनी होने लग गई, समझ आने लग गया कि कितने रोशनी में हैं आप। अंधेरे में वो हैं, आप रोशनी में थे मगर उसमें क्या कि आपने आंखें ही नहीं खोली।
मैं आप सब को मुबारकबाद देता हूँ। पीरानी पीर जब सही सिंह गोसलाजम 40 साल से दरूद पाक की महफिल होती है, उस पर मैं इस पूरे खानवादा को हजूर गौस पाक की औलाद का खानवादा, आपका नाम लतीफुद्दीन कादरी और हमारी बड़ी बहन सबीहा कादरी, इनको मुबारकबाद देता हूँ। और तमाम शिरकत करने वाले औरतें, मर्द, बच्चे, बच्चियाँ, बेटे सबको मुबारकबाद देता हूँ। और आप यहाँ मिन्हाजुल कुरान का बता रहे हैं कि ऊपर मरकज खोलना चाह रहे हैं, तो मैंने आज यहाँ आकर उस मिन्हाजुल कुरान के मरकज खोलने की इजाज़त भी दे दी और उसका इफ्तिताह कराया। उसकी इजाज़त हो गई, उसका इफ्तिताह हो गया और आप ही ये जो खानवादा है यहाँ के मिन्हाजुल कुरान के मरकज के हेड सरपरस्त व सरबरा आपका घराना ही होगा। मेरी तरफ से इजाज़त होगी, उसके हेड भी आप ही होंगे। Thank you.
तमाम कच्छी भा भेणों अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहु। यानी आपके इज्तिमा को मैं अटलांटिक ओशन का नाम दूं, पैसिफिक ओशन का नाम दूं, कौन सा ओशन कहूं, मगर जी करता है कि आज मैं बोलूं नहीं, खामोश बैठ के आपके इस नज़ारे को देखता रहूं और आपको देख देख कर अपने जी को खुश करता रहूं और अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमत पर शुक्र अदा करता रहूं। कब्रे अनवर में आपकी हयात जिस्मानी भी है, रूहानी भी है। आप जिस्मानी तौर पर भी जिंदा हैं, हयात हैं रोज़े अतर में, और रूहानी तौर पर भी जिंदा और हयात हैं रोज़े अतर में। बल्कि आपकी हयात पाक, आपका फैज, आपके दरजात, आपके रुतबात, आपके इनायात, आपकी करामात, वो हर लम्हा पिछले लम्हे से बुलंद तर होती चली जा रही है। आका अलैहिस्सलाम मोहब्बत करने वाले से ताल्लुक रखते हैं, इत्तेबा करने वाले से उसका ताल्लुक है, आका का ताल्लुक है, तवस्सुल करने वाले से ताल्लुक है, दरूद व सलाम पढ़ने वाले से ताल्लुक है, हुजूर के दीन की नुसरत करने वाले से ताल्लुक है, हुजूर के इश्क में फना होने वाले से ताल्लुक है। लोगों, कमी इस एंड पर हमारी तरफ है, मुस्तफा की बारगाह में कमी नहीं, हुजूर की तवज्जो में कमी नहीं, हुजूर के फैज में कमी नहीं, उम्मत की तरफ हुजूर की शफकत में कमी नहीं। आप अपने दामन दिल खोलिए, रातों को आका से अपने ताल्लुक को जोड़िए, अल्लाह से ताल्लुक को जोड़िए, हुजूर के इश्क को भड़काइए, मोहब्बत को अपने अंदर जला कीजिए, इत्तेबा के अंदर रच बस जाइए, हुजूर की सुन्नत को अपनाएं, हुजूर की सीरत तैयबा को अपनाएं, हुजूर से इश्क और प्यार करें और अपना तन मन धन हर शय मुस्तफा पर कुर्बान करने के लिए तैयार हो। अगर आपका ताल्लुक हुजूर से इस तरह हो जाए तो आका हर लम्हा आपकी आवाज सुनते, सलाम सुनते, दरूद सुनते, अमाल को देखते, दुआएं करते, तब आपके लिए शफाअत करते और हर लम्हा आका अलैहिस्सलाम आप पर करम नवाजी करते हैं। हत्ता के ऐसे खुश नसीबों का हाल ये होगा कि जब वो कब्र में जाएंगे और फरिश्ते सवाल करेंगे, कई मर्दान हक के साथ ऐसा हुआ, जब फरिश्तों ने पूछा बताओ इस जात मोहम्मद के बारे में क्या कहते हो, हुजूर ने मलाइका से कहा मुनकर नकीर इससे ना पूछ, मुझसे पूछ मुस्तफा से, ये मेरा आशिक था, गुलाम था, इसने जिंदगी मेरे लिए कुर्बान की, आज कब्र में मैं इसको पहचान के बताऊंगा। मैं पूरे इंडिया की सरजमीन के लिए अमन आश्ती और सलामती के लिए दुआ करता हूं और इंडिया के सरजमीन के हर बासी के लिए, मुस्लिम है, हिंदू है, सिख है, क्रिश्चियन है, ज्यू है, जो भी बासी है, मुस्लिम, नॉन मुस्लिम, जो हिंदू, सब के लिए दुआगो भी हूँ और उनको तलकीन भी करता हूँ कि वो अमन आश्ती और शांति के साथ। मुफ्ती सैयद अहमद शाह साहब बुखारी दामत बरकात हूँ, जिनको मुफ्ती कच्छ कहते हैं, दो बातें मैं ऐलान कर रहा हूँ। मैंने उनको मुफ्ती आज़म कच्छ का टाइटल दे दिया, वो आज के बाद मुफ्ती कच्छ नहीं होंगे बल्कि मुफ्ती आज़म कच्छ होंगे और बाकी जितने मुफ्ती हैं कच्छ के वो उनके ताबे होंगे, ये मुफ्ती आज़म कच्छ। और दूसरा, उनको मैंने पूरे मिन्हाजुल कुरान इंडिया का सरपरस्त आला मुकर्रर कर दिया। दुनिया तेरे फजल से हमेशा बनी रहे।
लाकर इस्लाम के नाले ने पाक से भरी है। मस्जिद नाज अली जिन्होंने ये बूटा लगाया है उधर बड़ौदा में, उनको अल्लाह पाक रहमत करे और बरकतों के साथ माला माल करे। और कच्छ जिसने पूरे इंडिया में इस आवाज़ को फैलाने की इब्तदा की है, मौला जन्नत में भी इसी हिसाब से आमीन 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 आमीन। और इनको इस्तेकामत के साथ मिशन की खिदमत की तौफीक दे। पूरा इंडिया इस पर तेरा इतना करम हो कि ये पाकिस्तान से भी आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए पूरी दुनिया में। मिनहाजुल कुरान इंडिया सबसे अव्वल नंबर पर करते हैं। इज़्ज़त का शुक्र है कि कई सालों के इंतज़ार और ख्वाहिश के बाद मैं बेंगलोर में अपनी फैमिली के साथ मिल रहा आप देखेंगे हर किताब के पहले सफ़े पर टाइटल के प्रिंट लाइन पे लिखा होता है कि मैं कोई पैसा नहीं लेता अपनी तसानीफ का। मुझे मालूम नहीं है कि शायद दुनिया में रुए ज़मीन में कोई और ऑथर भी ऐसा जिंदा होगा कि जो सैकड़ों किताबें लिखे और मिलियंस के हिसाब से उसका टर्नओवर इनकम आए और वो एक पैसा भी रॉयल्टी न रहे। मुझे मालूम नहीं कि कोई और दूसरा शख्स भी दुनिया में ऐसा है या नहीं। अगर है तो अल्लाह उसके दर्जे बुलंद करे, नहीं तो अल्लाह ऐसे लोग पैदा करे। आमीन। मिनहाजुल कुरान ने जुर्म यह किया है, मिनहाजुल कुरान ने गुनाह यह किया है कि इन बेदलीलों को दलील दे दी है। जिनके पास इल्म नहीं था उन्हें इल्म दे दिया है और आपके इत्मीनान को इतना पुख्ता कर दिया है, आपके कॉन्फिडेंस को इतना मजबूत कर दिया है कि अब कोई शख्स आपके सामने सर उठा के बात नहीं कर सकता। कोई एक एतराज का जुमला बोले आप झट मेरी 10 केस के खिताबात की उसके हाथ में दे देंगे। I have been asked to say a few things on the subject of Islamic stance on peace, tolerance and interfaith harmony. देखिए आज हम इस दौर में हैं
जहां पहले से कहीं ज्यादा जरूरी हो गया है कि हम एक दूसरे को समझें, ताकि हमारे दरमियान म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, एक कल्चर ऑफ डायलॉग डेवलप हो। और इंटरफेथ हार्मनी, यानी मुख्तलिफ मजाहिब के दरमियान अंडरस्टैंडिंग और हम आहंगी जन्म ले, ताकि लोग एक दूसरे के साथ मिल के जिए, मरे और मारे नहीं। तमाम अंबिया की, तमाम मजाहिब के बानियान की और तमाम मजाहिब की अपनी मुकद्दस किताबों की तालीम अमन की, आश्ती की, शांति की, सलामती की, मोहब्बत की, प्यार की, बर्दाश्त की है। अमन एक यूनिवर्सल रियलिटी है। वक्त है कि तमाम मजाहिब के मानने वाले अमन सीखें, अपने मन को भी अमन से सैराब करें, अमन के दरियाओं के पानी से सैराब करें और अमन के पानी से बाहर सूखी दुनिया को भी सैराब करें, ताकि हर तरफ सूखी तपती हुई इंसानियत जो है, जुल्म की आग में जो तप रही है, उसे अमन का पानी मिले, अमन की सैराबी मिले और हर एक के चेहरे पर नफरत की बजाय मुस्कुराहट और मोहब्बत नजर आए। पैदा हो रहा है, सच बात है कि इज्तिमा को देखकर, बेंगलोर के इस इज्तिमा को, मेरा जी यूं कर रहा है कि मैं कुछ ना कहूं और बोलूं नहीं और खामोश हुजूर के आशिकों के समंदर को तकता रहूं, बस आपको देखता रहूं। आप मुझे देखें और मैं आपको देखूं और हमारी खामोशी कलाम बन जाए और निगाहों से आशिक अपने महबूब को याद करें। अहले मदीना के महबूब, शायद ऐसा दीनी मजहबी और रूहानी इज्तिमा बेंगलोर की सरजमीन पर आंखों ने शायद इससे कबल नहीं देखा। तमाम बता रहे हैं हाथ खड़ा करके मशायख,
तमाम मशाइख तस्दीक कर रहे हैं उलमा कि बेंगलोर की तारीख में इतना बड़ा इज्तिमा आज तक नहीं हुआ। और ये करम है ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया, ये नालैन पाक आका अलैहि सलाम की नालैन पाक का पसंद। दुनिया का कोई मजहब किलिंग ऑफ मैनकाइंड का दर्श नहीं देता, दुनिया का कोई मजहब दहशत गर्दी इंतहा पसंदी नफरत का दर्श नहीं देता। जिस मोहब्बत का, अमन का, इंसानियत का, हुकूक का, रहमत का दर्श कुरान और सुन्नत मुस्तफ़ा और इस्लाम में है, मैंने खुद मोहब्बत, अमन और आश्ती और पीस और हारमोनी का दर्श भगवत गीता में भी देखा है, पढ़ा है। मैंने मोहब्बत, अमन और आश्ती हारमोनी का दर्श रामायण में भी देखा है, मैंने वेदास में भी देखा है, ऋग्वेद में देखा है, यजुर्वा वेद में देखा है, अथर्वा वेद में देखा है, सामवा वेद में देखा है, मैंने महावीर सवानी की तालीमात में भी अमन और मोहब्बत का दर्श देखा है, मैंने महात्मा बुद्ध की तालीमात में भी मोहब्बत का दर्श देखा है। अरे दुनिया के किसी मजहब की किसी किताब में नफरत दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी का दर्श नहीं। इंसानियत में यह दर्श कहां से आ गया? उठो बनी नौ इंसान, मिलकर सारे के सारे दहशतगर्दी के खिलाफ सफ आरा हो जाओ और पूरी दुनिया में अमन और मोहब्बत के प्रचारक बन जाओ। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हदीस पाक में, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी है, फरमाया खियार वलद आदम खमसत नूह व इब्राहीम व ईसा व मूसा व मुहम्मद व खैरहुम मुहम्मद। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुल औलाद आदम, जिनमें सब नबी वली और रसूल शामिल हैं, उन सारों में सबसे ऊंचा दर्जा रखने वाले पांच रसूल हैं, हजरत नूह, हजरत इब्राहीम, हजरत ईसा, हजरत मूसा, हजरत मुहम्मद। और फरमाया फिर इन पांचों में सबसे अफजल मोहम्मद मुस्तफा। गोया मखलूक की अफजलियत, मखलूक की अफजलियत ताजदार कायनात के रुतबे पे जाके खत्म। आका अलैहि सलाम जैसा कोई अंबिया और रसूलों में से कोई फर्क नहीं। अकबर एक और रोज नमाज पढ़ा रहे हैं, सहल बिन साद सायदी रावी हैं, कबीला अमर बिन औफ में सुलह करवाने के लिए आका गए थे, वापस आए तो नमाज शुरू थी। अब मुझे बताइए, अगर नमाज जारी हो और कोई मुफ्ती आजम हो, वो वक्त का कुतुब हो, अब्दाल हो, गौस हो, गौस हो वक्त का, हत्ता के सरकार हौसल आजम, नमाज मस्जिद में जारी हो, पीछे आए, तो किसी को इजाजत है कि वो सफों को तोड़ता चीरता हुआ पहली सफ पर जाए? बोलिए है इजाजत? नहीं। आका अलैहिस्सलाम आए सफों को तोड़ते चीरते हुए, वन्नासु फिस्सलात फतखल्लस हत्ता वकफ फिस्सफ फसफकन्ना, सफे चीरते हुए हुजूर पहली सफ पे चले गए। जब सहाबा ने देखा नमाज हो रही है कि आका आ गए, बोलिए क्या? आप सब कहिए आका आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। सहाबा ने कहा या अबू बकर सिद्दीक, हुजूर आ गए हैं। कहिए कहिए या सिद्दीक अकबर, हुजूर आ गए हैं। क्या कहा सहाबा ने?
हुजूर आ गए तो हजरत सिद्दीक अकबर को बताने लगे और बताते हुए हाथ पर हाथ तालियां बजाने लगे इस तरह ऐसे जोर जोर से हालत है नमाज में ताकि उनको समझ आ जाए कि हुजूर आ गए। अब हदीस के लफ्ज है कान अबू बकर ला यल्तफ तू भी सलाते ही हालत नमाज में ऐसे मस्त होते कि दाएं बाएं तकते नहीं थे। जब तालियों की आवाज बढ़ गई फलम अक्सर नासु तस्वीक इल्ताफा था जब तालियों की आवाज बढ़ गई तो सीदना सिद्दीक अकबर ने मुड़ के देखा। यहां एक बात समझाऊंगा मैं आपको, मुझे खड़ा होना पड़ेगा एक नुक्ता समझाने के लिए। इल्ताफा था मुड़ के देखा फरा रसूल अल्लाह मुड़ के देखा तो आका अलैहि सलाम पीछे से आए थे ना सफ पर तो हुजूर को देख लिया। अब मुझे बताइए एक इमाम खड़ा है सामने वो कितना मुड़ के पीछे देखे कि पिछली सफ पे खड़ा हुआ नजर आ जाए। एक इमाम अगर थोड़ा सा इतना देखे तो नजर आता है कोई बोलिए? अरे पूरा मुड़ के इधर जब तक न देखे तो नजर नहीं आता। सिद्दीक अकबर को शक हुआ कि आका आ गए हैं तो किबला से चेहरा हटाकर दाएं जाने पीछे मुड़ के देखा। आप में नमाज के दौरान चेहरा मुड़ जाए तो नमाज टूट जाती है, चेहरा दाएं या बाएं फिर जाए तो नमाज टूट जाती है। सिद्दीक अकबर ने मुस्तफा को देखने की खातिर चेहरा फेर दिया, नमाज ना टूटी और हुजूर को देखा। वरना अबू बकर सिद्दीक को हुजूर कहते अबू बकर नमाज टूट गई मगर नहीं टूटी, इसलिए कि उधर खुदा था इधर मुस्तफा था, उधर खुदा था इधर मुस्तफा था। अरे बेंगलोर वालों, बेंगलोर वालों नमाज टूटती तो टूटती कैसे कि सामने देखते तो खुदा का काबा था इधर मुड़ के देखा तो काबे का काबा था, काबे का काबा।
गफलत को तोड़ दो, गफलत का लिबादा उतार के फेंक दो, रातों के अंधेरों में जागना सीखो, मुसल्ले से दोस्ती बनाओ। अरे उलमा, मुसल्ले से दोस्ती कायम करो, रात के अंधेरे में जागो, बिस्तर से कटो, मौला को पुकारो। जो शख्स मौला से लो लगाकर रात के अंधेरे में उसे कहता है मेरे मौला, वो जवाब देता है मेरे बंदे, इस तरह ताल्लुक जुड़ता है। मुनाजात, आप रात को मुनाजात करें, आप रात को, वो लोग जिनकी दरगाहें हैं, जिनके मजार हैं, जिनके खानवादे हैं, जिनके नामों पर हम पलते हैं, वो रातों को मुनाजात करते थे। क्या रातों को? मैं एक जुमला बोलने वाला हूं, जरा इसमें अपने जौक को डालें। वो रातों को उठ उठ के मुनाजात करते थे, यानी उससे बात करते थे, मुनाजात करते थे। और जो लोग रात को उससे मुनाजात करते थे, रब उनसे मुलाकात करता था, उनसे मुलाकात करता था। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक। केरला एक है, बिल्कुल इंशाल्लाह, बिल्कुल इस तरह, क्योंकि जो हमारी फिक्र और सोच जिसको मैं पहुंचाता हूं, वही फिक्र और सोच वहां परवान चढ़ रही है। हां, तासुर आजमा जी, Thank you.
आपने ये तालीम दी है कि आपका पड़ोसी इररिस्पेक्टिव ऑफ फेथ, मुस्लिम है या गैर मुस्लिम, हदीस पाक में नहीं है, पड़ोसी पड़ोसी है। अगर भूखा सोए और तुम पेट भर के खाना खा के सो जाओ, हुज़ूर सलाम ने फरमाया तुम मेरी उम्मत से ही नहीं हो, मुस्लिम है या गैर मुस्लिम। ये हुकूक सिखाए हैं हुज़ूर सलाम ने फरमाया, कुरान ने कहा कि एक इंसानी जान का कत्ल, और फिर लफ फरमाया मन कातला नफ्सन, इंसानी जान का, मुस्लिम गैर मुस्लिम की तफरीक नहीं की, एक इंसानी जान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, और एक इंसानी जान को बचाना पूरी इंसानियत को बचाना। इस पैगाम को लेकर मैं पूरी दुनिया में शर्क से गर्ब तक पहुँच रहा हूँ, और आज उसी दौरे में अजमेर की उस नगरी में आया हूँ जहाँ इस पैगाम को लेकर हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज अताए रसूल, जो पूरे हिंद को आका अलैहि सलाम ने जो अता की थी वो खुद गरीब नवाज 800 साल कब लेकर आए, जब सिर्फ नफरतों की आग जलती थी, नफरतें थे, जंग थी, जिदाल था, मोहब्बत की आवाज़ सुनाई नहीं देती थी, उस वक्त आपने मोहब्बत की आके यहाँ बाग लगाया, और वो दिन और आज का दिन तमाम मजहब के लोग यहाँ आके अमन और सुकून पाते हैं। मैं मेरा पैगाम नया पैगाम नहीं है, मैं तो मांगता हूँ और फैज़ लेने वाला हूँ ख्वाजा गरीब नवाज की तालीम से और उनके कदमों से, जो पैगाम 800 साल उन्होंने दिया था उसी को दोबारा जिंदा करके लोगों तक पहुँचा रहा है। पूरी इंसानियत को अमन और मोहब्बत और आशती और शांति की तरफ आने की तौफीक दे, और नफरत और इंतहा पसंदी की आग से हम सबको न।
सही बुखारी में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, फिर वहाँ आका अलैहिस्सलाम ने तशख्स और इनफरादियत के साथ वली की शान बयान की और फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया हदीस कुदसी, मन आदली वलियन फ़कद आज़न्तुहु बिलहर्ब। अल्लाह पाक फरमाते हैं जो मेरे किसी एक वली से अदावत रखता है मैं उसके साथ ऐलान जंग कर देता हूँ। ये अल्लाह का ऐलान जंग हर एक के लिए थोड़ा होता फिरता है। अल्लाह की शान है कि वो बंदों से ऐलान जंग करे, उसको क्या पड़ी, वो खालिक व मालिक है, वो कादिर मुतलक है। बंदों की इंसानों की हैसियत ही क्या है खालिक के सामने, वो ऐलान जंग करे तो क्यों करे। उसने जो लफ्ज इस्तेमाल किया ऐलान जंग का, इसमें उसकी कमजोरी नहीं, वो अपने वलियों की ताकत दिखाना चाहता है, औलिया के मुकाम और मनसब और उनकी अजमत दिखाना चाहता है कि जो मेरे वली यंग किसी अदना मुकाम और दर्जे के वली से भी जिसने अदावत रखी, खुदा का उसके साथ ऐलान जंग है। एक वली से अदावत रखने पर खुदा ऐलान जंग करता है, और अगर कुल वलियों का शहंशाह हो और नायब रसूल हो और अता मुस्तफा हो और सुल्तान हिंद हो और कुल वली जिसके दर के साए हो, जो उससे अदालत रखे खुदा के कितने ऐलान जंग हो गए उसके खिलाफ। की सुन्नत है, एक उसके महबूब मुस्तफा पे दरूद और सलाम पढ़ना, एक उसके अलिया से मोहब्बत करना। तो जिनके लिए कयामत के दिन रब नूर की मसनदें सजाएगा, हम उनके लिए उर्सों पर मसनदें क्यों ना सजाएं, हम कुमकुमों से उनके दरगाहों को रोशन क्यों ना करें। ये काम खुदा क़यामत के दिन करेगा, जो खुदा की क़यामत के दिन सुन्नत होगी हम वो आज कर रहे हैं। इसलिए ख्वाजा अजमेर का रोजा नूर से बुक्का नूर बना हुआ है। अता रसूल, अरे अता रसूल, ए सुल्तान हिंद, ए नायब मुस्तफा, रब आपके चेहरे को मसलत को जिस तरह क़यामत का दिन नूर करेगा, उसे रब ने दुनिया में आपके रोजे का बुक्का नूर बना दिया है। बार बार मेरे आका और अल्लाह पाक ने जो हदीस कुर्सी और आका फरमा रहे हैं, वह युखरिजून मन आरफ, वह युखरिजून मन आरफ, वह युखरिजून मन आरफ, जिन जिन को पहचानते होंगे निकाल के जन्नत में ले जाएंगे। ये बार बार पहचान का लफ्ज क्यों आया, सुने, हदीस पाक में आता है, हदीस पाक में आता है, मर्द मोमिन जब वफात पा जाता है तो जो उनकी कब्र पे आके सलाम करता है वो कब्र पे आके सलाम करने वाले को पहचानते हैं। मेरी बात को समझे, मैं कहां ले जा रहा हूं, मैं क्या समझाना चाहता हूं, वो कब्र पर आने वाले और सलाम करने वाले को पहचानते हैं और सलाम का जवाब देते हैं। इसलिए आशिकों, इनके दरगाह पर आते जाते रहा करो। इसलिए जितने बार आओगे, बार बार आओगे, तुम्हारे चेहरे की पहचान हो जाएगी, और जिन जिन की पहचान हो जाएगी मुस्तफा, उनको निकाल कर रह जाओगे।
सुन रहा हूँ और देख रहा हूँ कौन हाजा हबीबुल्ला, अरे कौन हाजा हबीबुल्ला, कौन हाजा हबीबुल्ला, कौन हाजा हबीबुल्ला, और मैं कभी हबीबुल्ला ये खुदा का महबूब था, महबूब है, मोहब्बत में गया और मोहब्बत में जिंदा है और क़यामत तक मोहब्बतें बांटता रहेगा। जिंदाबाद ऐ मुस्तफा, ऐ नायब मुस्तफा, तू खुदा का महबूब था, है, रहेगा। उस मोहब्बत में से कुछ खैरात हमें भी अदा कर। जब हम कहते हैं तो हम ये तवक्को करते हैं कि खुदा अपना रहम और अपनी रहमानियत हम पर बरसाए, अपना दान और अपनी दया हम पर बरसाए। तो क्या हम ये तवक्को करते हैं खुदा से, अल्लाह से ये आशा करते हैं, तो क्या हमारा फर्ज नहीं बनता कि हम अपने मन में थोड़ा सा जज्बा रहम और रहमानियत का, दान और दया का खुद भी रखें। Islamic terrorism is what the English call an oxymoron, which means it is a word that is trying to go two ways at the same time. Because if you are Islamic, you cannot be a terrorist, and if you are a terrorist, you cannot be Islamic. So Islamic terrorism is rubbish. I would like all of you should stand with me in solidarity of all victims of 26/11, dehshat gardon ki muzammat aur condemnation mein, aur jo victim hue begunah log unki himayat mein, let us observe a moment of sighing and standing for their respect. तारीफ यह है कि ऑल मुस्लिम्स आर रिस्पॉन्सिबल टू प्रोटेक्ट एवरी रिलीजियस एंड कल्चरल राइट ऑफ एवरी सिंगल पर्सन ऑफ नॉन मुस्लिम। मुस्लिम्स हैव नो राइट एट ऑल टू इंटरफियर विद देयर रिलीजन, दे आर रिलीजियसली बाउंड टू प्रोटेक्ट देयर प्लेसेस ऑफ वर्शिप, उनके टेम्पल्स की हिफाजत करना, उनके चर्च की हिफाजत करना मुसलमानों की वहां जिम्मेदारी है, उनकी जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत करना, दिस इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इस्लामिक स्टेट एंड एवरी सिंगल पर्सन ऑफ मुस्लिम कम्युनिटी। Thank you.
तौहीद की, अल्लाह की वहदानियत का नाम लें, खाली तौहीद का, तो महज अल्लाह को एक मानने से कोई शख्स मुसलमान नहीं हो सकता। महज अल्लाह को एक मानने से कोई शख्स मुसलमान नहीं हो सकता। भाई यहूदी भी खुदा को एक मानते हैं, उनका कोशर भी आप खाते हैं, आज भी वो ज़बिया करते हैं अल्लाह के नाम पर। यहूदी भी खुदा को एक मानते हैं मगर मुसलमान नहीं। क्रिश्चियंस में, ईसाइयों में भी एक तबका यूनिटेरियन का है, यूनिटेरियन एक तबका डेवलप हो गया है जो तौहीद का अकीदा रखता है, ट्रिनिटी का, तसलीस का नहीं रखता। तो अल्लाह को एक मानने का अकीदा रख कर भी यहूदी हो या ईसाई मुसलमान नहीं हो सकते। मुसलमान होने की शर्त है कि खुदा को भी माने तो वास्ते मुस्तफा से माने। कायनात की अर्जी पर जहां भी कोई मुसलमान मुझ पर सलाम पढ़ता है, दरूद व सलाम पढ़ता है, आका ने फरमाया इल्ला रद्दल्लाहु अलैया रूही, अल्लाह ने मेरी रूह मेरे जिस्म में वापस लौटा दी की हुई है। मेरी रूह मेरे जिस्म में वापस, बोलिए, लौटा दी हुई है। मैं हर सलाम करने वाले को सुनकर खुद जवाब देता हूं। अगर आपके जहन में एक लतीफ इल्मी बात और जौक की बात कहूं, ख्याल आए लौटा क्यों दी, अगर लौटानी थी तो निकाली क्यों रूह पाक, और निकाल ली तो लौटा क्यों दी, सुनो गौर से, निकाली इसलिए ताकि हर नफ्स पर एक बार मौत का जायका सच्चा साबित होगा। कुल्लो नफ्सिन जायकतुल मौत, मौत का जायका चखना, बोलिए, साबित हो जाए। आका अलैहिस्सलाम ने भी चखा। अब मेरा विजदान कुछ और कहेगा, कोई कहेगा कि मौत का जायका चखा, और मैं कहूंगा नहीं, मौत मुस्तफा के लबों को चखने के लिए आई है, इसलिए रूह निकली। अब सवाल पैदा होता है कि लौटा क्यों दी। कुरान का कायदा है, नस्से कुरान से, कुरान ने कहा वलल आखिरतु खैरुन लक मिनल उला, मेरे महबूब तेरी आखिरत और तेरी बात की घड़ी पहली घड़ी से बेहतर होगी। मैं 63 साल तक मुस्तफा के जिस्म में रहती रही हूं, 63 साल मैं जिस्म में मुस्तफा में रही हूं। तेरा वादा है कि अब उससे बेहतर जगह पे जाऊंगी। अगर तेरी कायनात में मुस्तफा के जिस्म से बेहतर कोई जगह है तो वहां भेज दे, और अगर जिस्म में मुस्तफा से बेहतर कोई जगह नहीं तो वापस लौटा दे। ला मुहाला, रहमत खुदा ने जवाब दिया होगा, रहमत खुदा ने, रूए मुस्तफा, मुस्तफा के जिस्म से बेहतर तो ना फर्श पर मेरे पास कोई जगह है, ना अर्श पर, ना मका पर, ना ला मकान पर, मुस्तफा के जिस्म से तो आला जगह नहीं। रूह ने अर्ज किया होगा बारी ताला, अगर जिस्म मुस्तफा से बेहतर जगह नहीं तो वापस लौटा दे। हुक्म आए रूह मुस्तफा पलट जा, और क़यामत तक मुस्तफा के जिस्म में रहे। इसलिए हुजूर जिस्मानी तौर पे भी जिंदा हैं और रूहानी तौर पर भी जिंदा हैं। आपके जिस्मों से मोहब्बत टपके, अमन टपके, प्यार टपके, और हिंद की सरजमीन पर अपने मुल्क में कानून के वफादार रहते हुए किसी के गले ना काटो, नफरत ना फैलाओ, इंतहा पसंदी ना करो, दहशत गर्दी ना करो। मुसलमान पुर मोहब्बत है, पुर अमन है, प्यार करने वाला है, गरीबों की मदद करने वाला है, डूबने वाले को बचाने वाला है। आका के गुलाम बनकर पूरी इंसानियत के लिए सरापा अमन और मोहब्बत का पैगाम बन जाएं, और इस अकीदा रिसालत को रखें जिसमें हर वक्त आपका ज़ाहिर व बातिन हुज़ूर की ग़ुलामी के साथ जुड़ जाए, हुज़ूर के वसीले का फैज़ भी मिले,
इताअत का फैज भी मिले, इत्तेबा का फैज भी मिले, शफात का फैज भी मिले, मोहब्बत का फैज भी मिले, और दुनिया में, कब्र में और आखिरत में हर वक्त आका अलैहिस्सलाम के नालैन पाक और कमली के साए में रहें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Thank you.
बड़ी इज्जत का शुक्र है जिसकी तौफीक से आज इस नहायत खूबसूरत डिनर की मुनासिबत से आपसे मुलाकात का शरफ नसीब हुआ। आपसे मिलकर मुझे कल्बी मसरत हुई है। मैं इस मौका पर सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और तमाम स्टेट्स की गवर्नमेंट्स जहाँ जहाँ मैं गया हूँ और कांग्रेस की जो गवर्नमेंट है उनका मैं आखिर पे फिर थैंक्स के कलिमात, शुक्रिया के कलिमात अदा करता हूँ। इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने गैर मामूली इंतजामात हर जगह किए हैं और मेरे विजिट्स को, इज्तिमात को और वहाँ क़याम को फैसिलिटेट किया है। पूरी इंसानी कायनात का बहुत बड़ा गंभीर और परेशान कुन मसला एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म है। मैंने ये बात पूरे इंडिया में, हर स्टेट में, हर जगह बिल इल्तिज़ाम कही है। इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी दुनिया के किसी मजहब का एजेंडा नहीं है और ना ही कोई एक मुल्क ये एजेंडा रखता है, ना कोई मुल्क अफोर्ड कर सकता है। और फिर इस्लाम की पूरी तालीमात का जो फाउंडेशन है वो फ्रीडम ऑफ रिलीजन और फ्रीडम ऑफ कल्चर, फ्रीडम ऑफ प्रैक्टिस एंड फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। कोई कदगन इस्लाम ने नहीं लगाई और ला इकराह फिद्दीन का ऐलान करके और लकुम दीनुकुम वलियद्दीन के दीन में कोई जबर, कोई कोअर्शन, कोई कंपल्शन नहीं, ये सोचने की चीज है। और मैंने ये मैसेज दिया, मैंने डेवोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे भी ये बात की थी जब उन्होंने मुझे फाउंडर मेंबर डिक्लेयर किया, अमेरिका में इस्तांबुल कॉन्फ्रेंस में, हर जगह मैंने कहा जब तक आप इस्लामिक टेररिज्म की टर्म यूज करेंगे, कोरिलेट करेंगे, यू विल प्रोवाइड लेजिटिमेसी टू टेररिस्ट्स। आप उनको लेजिटिमाइज कर रहे हैं कि टेररिस्ट नौजवानों को कहेंगे जिनको वो ब्रेन वॉश करना चाहते हैं कि तुमने देखा इस्लाम के दुश्मनों ने हमारे एक्ट को इस्लामिक करार दे दिया। When you say Islamic terrorism, it means the act of terrorism is Islamic. This is what it means. आप legitimate कर रहे हैं उनको, ग्राउंड उनको प्रोवाइड कर रहे हैं फाउंडेशन। सो हमें डी लिंक करना होगा। टेररिज्म टेररिज्म है, यह ना इस्लामिक है, ना हिंदुइश है, ना ज्यूइश है, ना क्रिश्चियन है। इस टेररिज्म का कोई ताल्लुक किसी दीन और मजहब से नहीं। और इस मैसेज को अगर हम इस एंगल से लें तो मैं उम्मीद करता हूं कि हमारा रीजन जो है पाकिस्तान और इंडिया, उस पूरे रीजन में भी इंशाअल्लाह नफरतों का खात्मा और मोहब्बत और अमन के फरोग के हालात साजगार हो सकते हैं। और अगर यहां अमन का फरोग हो जाए, गलत फहमियां दूर हो जाएं, मसाइल हल हों, बाहमी मिल बैठे, अंडरस्टैंडिंग का कल्चर डेवलप हो, और तो मैं समझता हूं कि बहुत बड़े बजट जो डिफेंस पे लगते हैं वो अगर पॉवर्टी एलिविएशन पे लगने शुरू हो जाएं, हेल्थ पे लगे, एजुकेशन पे लगे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगे, तो ये खित्ता दुनिया का बड़ा अजीम खित्ता और पूरी वर्ल्ड ऑफ ह्यूमैनिटी के लिए बहुत मेजर कंट्रीब्यूशन करने के काबिल हो सकता है। इस मैसेज के साथ मैं फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस डिनर के बहाने मुलाकात का मौका दिया और चंद कलिमात मैंने आपके साथ कहे, अपने व्यूज शेयर किए। और मैं दुआओं के साथ कि अल्लाह इंसानियत को अमन की बहार दे और मोहब्बत और प्यार और सुकून के साथ और सलामती के साथ रखे। मैं इजाजत चाहता हूँ। शुक्रिया। वस्सलाम अलैकुम।